If you have any doubt related to the Android development world, this video is for you. So guys, welcome to the video. And इस video में हम कुछ doubts cover करेंगे, such as how to learn and what to learn before the Android development, language to be used, Android Studio or the frameworks, projects and internships, and also last one, my favorite, that is the startups. Wait, who am I to tell you? So guys, let me tell you that I am Aryan Verma and I am app developer of the Newsline Struck app Adyant. You can search it down through the Play Store. ये app मैंने बनाया था through the first year, it means in my first year itself. So guys, मैं कुछ strategies share करूँगा कि मैंने अपने first year में कैसे Android development सीखी, and after that ये you can search through my profile कि कैसे वो app news को struck करा, and currently वो ministry level पर है जो कि उसका means आंकलन कर रहे हैं कि इस app को कैसे further भेजा जाएगा. So guys, let me tell you that what to learn before, अगर हम पूछें तो guys, ऐसा as such कोई technology नहीं है जो आपको आनी चाहिए Android development से पहले, but एक चीज़ बहुत necessary है, that is object-oriented programming skills. So guys, object-oriented programming such as C++ और Java, अगर आपको इन दोनों में से एक भी आती है, then it means fine and well, you can start with the Android development itself. I would be telling further कि कैसे start करना है, क्या करना है, सबसे पहले project बनाना है या फिर क्या करना है. Alright guys, normal video नहीं है. सो गाइज, अगर हम लोग लैंग्वेज का पूछें, बहुत लोगों के क्वेश्चंस आते हैं कि लैंग्वेज भैया कौन सी यूज़ करें, जावा यूज़ करें या फिर C++ यूज़ करें. सो गाइज, लेट मी टेल यू दैट अगर आपने अभी तक की कोई भी प्रोफेशनल कोडिंग नहीं करी है, सो गाइज वेट, राइटिंग प्राइम नंबर्स एंड फाइंडिंग सम ऑफ द फैक्टोरियल और एंड ऑल, ये कोडिंग नहीं है. ऑलराइट, सो आई एम वेरी सॉरी टू से दैट, बट ये कोडिंग नहीं है. सो गाइज, अगर आपने अभी तक कोई भी नॉर्मल कोडिंग नहीं करी है, आपने लॉजिक्स नहीं बनाया, आपने कॉम्पिटेटिव कोडिंग नहीं करी है, you can directly start up with the Java. अगर आप अपने curriculum में C पढ़ चुके हो या फिर आपने थोड़ी बहुत coding करी है, आपको आता है समझ में कि कैसे work करते हैं, how the pointers are held, how, what are the methods, what are the functions, what are the classes, so you can start with the C++ itself. आप उसके concept से आप Java में आ सकते हो. Guys, ये एक बात होती है कि Java और C++ अलग अलग. अगर आप एक software engineer हो तो ऐसा नहीं है कि आपको एक ही language आनी चाहिए. Guys, दो तीन languages आपको एक संग simultaneously सीखनी पड़ सकती हैं, इतना कोई heavy task नहीं है इसे सीखना. So guys, अगर आपने अभी तक कोई भी language learn नहीं करी है, you can go with the Java itself. अगर आपने C या फिर curriculum में कोई और language कर रहे हो आप, so you can go with the C++, and उसके concepts जो हैं वो 5-6 दिन में आपको Java में आ जाएंगे. इतनी कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बहुत easy, बहुत base level की Java use होती है Android में with your starting projects, क्योंकि project बनाते बनाते आप सीख जाओगे. So guys, now coming over to the very big next doubt, कि मुझे Android Studio करना चाहिए या फिर किसी framework के साथ directly jump on करना चाहिए. Frameworks such as React Native, such as Flutter, such as Kiwi, और मुझे hybrid करनी चाहिए या फिर सिर्फ native app development करनी चाहिए. So guys, let me tell you, जब मैंने start करा था तो फिर Android Studio से ही start करा था. You can't step on to a 10th stone until you reach the first or the second one. So guys, Android Studio क्या है, आपके basics clear करता है. यार Android तो सीख लो, उसके बाद iOS वगैरह में जाना. सो इट्स लाइक कि हाइब्रिड ऐप डेवलपमेंट अभी मत करो. यू कैन स्टार्ट, मीन्स मैं मना नहीं कर रहा हूँ, बट हाँ, मेरी तरफ से ये रिकमेंडेशन रहेगा कि टू स्टार्ट विद द एंड्रॉइड स्टूडियो. थोड़े बहुत कोर्सेज हैं, उन्हें आप देखो, उन्हें समझो कि एंड्रॉइड स्टूडियो के बारे में क्या बोल रहे हैं, कैसे बोल रहे हैं. यू कैन सर्च थ्रू द एंड्रॉइड स्टूडियो कि कौन सा बटन, VCS वर्जन कंट्रोल सिस्टम कैसे चल रहे हैं, एंड्रॉइड में रनिंग कैसे हो रही है, ग्रेडल से कैसे सिंक हो रहे हैं, सिस्टम कैसे रन कर रहे हैं. After that, you can move on with the Flutter or the React Native. उसके लिए मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा. Guys, let me tell you that Kiwi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसकी मदद से आप Python से भी मोबाइल एप्स फॉर द एंड्रॉइड एंड iOS डेवलप कर सकते हो. After that, moving on, कि फर्स्ट प्रोजेक्ट्स क्या होने चाहिए. So guys, let me tell you, मैं इसमें ये जो प्रोजेक्ट्स लिखे हैं, मैंने ट्रूथ एंड डेयर, अलार्म क्लॉक एंड ई कॉमर्स ऐप, ये किसी वजह से लिखे हैं, मुझे वो वजह एक्सप्लेन करने दो. इट्स लाइक ट्रूथ एंड डेयर ऐप, ये मेरा फर्स्ट ऐप था. इसमें क्या था, नॉर्मल मैं एनिमेशन सीखा. एनिमेशन मींस इन वर्ड्स को आप नोट करते रहना कि ट्रूथ एंड डेयर ऐप क्या है, कि ये एक नॉर्मल सा ऐप था जिसमें स्लाइड्स आते थे कि आपने अगर बॉटल घुमाई है उस पर क्लिक करके बॉटल घूमती थी. इसमें रैंडम क्लास यूज होती है जावा की, उसके बाद स्लाइड्स आते थे कि आपको क्या ट्रूथ चाहिए या फिर डेयर. इसमें डायलॉग बॉक्सेस यूज होते हैं, उसके बाद में कार्ड व्यूज यूज होते हैं टू मेक द ऐप ब्यूटीफुल. एंड सो इस ऐप ने मुझे क्या सिखाया कि कैसे ऐप्स की UI बिल्ड करते हैं, कैसे एक अच्छी UI यूजर इंटरफेस बनाते हैं. बिकॉज अगर एक ऐप की फंक्शनिंग अच्छी है बट यूजर इंटरफेस अच्छा नहीं है तो भी आप एक अच्छे ऐप डेवलपर नहीं हो. Alright guys, so उसके बाद आया था अलार्म क्लॉक ऐप. वेरी इंटरेस्टिंग एंड थोड़ा हेक्टिक सा भी हो गया था. तो अलार्म क्लॉक ऐप में क्या था गाइस, इस ऐप में मैंने कुछ कंसेप्ट सीखे सच एज रिसीवर, द ब्रॉडकास्ट रिसीवर्स एंड ऑल्सो द इंटेंट्स.
कि बहुत सारी चीजें होती हैं कि मोबाइल अगर बंद हो जाए तो फिर वो हम कैसे पता लगाते हैं ऐप से कि दोबारा मोबाइल खुल गया है, या फिर अगर आपका अलार्म आपने लगा दिया है तो वो ऐप हटने के बाद भी कैसे रिटेन्ड है। ये सारी ये बैकग्राउंड सर्विसेज, फोरग्राउंड सर्विसेज, ब्रॉडकास्ट रिसीवर, डोंट वरी बाद में समझ में आ जाएगा। बट हाँ, एक अलार्म वाला ऐप अगर आप बना लेते हो सो यू विल अंडरस्टैंड ऑल दीज टर्म्स कि ब्रॉडकास्ट रिसीवर क्या होते हैं, इंटेंट्स क्या होते हैं, फोरग्राउंड सर्विस क्या होती है एंड बैकग्राउंड क्या सर्विसेज होती है। आफ्टर दैट आप इस लेवल पर हो कि आप एक नॉर्मल एंड्रॉइड ऐप बना सकते हो। बट अब कंसेप्ट सच एज अ बेटर यूआई डिजाइन एंड ऑल्सो सच एज द फोरग्राउंड सर्विसेज, बैकग्राउंड सर्विसेज, रिसीवर्स एंड ऑल द थिंग्स सच एज ऑन क्लिक लिस्टनर्स ऑफ द बटन्स एंड ऑल्सो ऑफ द टेक्स्ट व्यूज, यू कैन मूव ऑन टू अ ई-कॉमर्स ऐप। गाइज, ये वो ऐप था जिससे मैंने अपने लाइफ की फर्स्ट अर्निंग करी थी। इट वॉज अप्रोक्सीमेटली 14,000 to 15,000 रुपीज, $200। मानता हूँ छोटी बात है, बट स्टिल ये ऐप मेरे को एक ऐसे स्टेज पे लॉन्च कर गया जो जिससे कि मैं एक आद्यंत के लिए मूव ऑन कर पाया। सो गाइज, ई कॉमर्स ऐप में क्या था, मैं कनेक्टिविटी सीखा, मींस इंटरनेट से कैसे कनेक्ट करते हैं, जैम वैम सर्वर्स कैसे चलाते हैं, आफ्टर दैट फायरबेस ऑथेंटिकेशन कैसे यूज करते हैं, फायरबेस क्या होता है, एसक्यूएल एंड नो एसक्यूएल डेटाबेसेस क्या होते हैं, क्वेरीज क्या होती हैं, ये सारे डाउट्स मेरे इस ऐप में सॉल्व करे। अगर हम तीनों को कंबाइन कर दें, यूआई प्लस द रिसीवर्स एंड द इंटेंट्स एंड द सर्विसेस प्लस द सर्वर एंड द यूआई एंड ऑल्सो द कार्ड व्यूज, व्यू पेजेस एंड ऑल द थिंग्स, हम अगर तीनों को कंबाइन कर दें तो एक बहुत बहुत बड़ा, एक बहुत बड़ा गाइगेंटिक ऐप हम बना सकते हैं। सो गाइज, हियर वी स्टैंड एट अ मींस प्लेस कि हम एक अपने आप को ऐप डेवलपर बोल सकते हैं। सो गाइज, आफ्टर दैट एक डाउट आता है कि हमें फ्रीलांसिंग करनी चाहिए अपने बीटेक के टेन्योर में या फिर हमें इंटर्नशिप्स करनी चाहिए। गाइज, आई वुड लाइक टू रिकमेंड कि आपको इंटर्नशिप के लिए जाने चाहिए। मैंने अपनी फर्स्ट इंटर्नशिप बीटेक फर्स्ट ईयर में करी थी। आई एम फ्रॉम एनआईटी हमीरपुर। मैंने स्काईमेट हेडक्वार्टर्स में अपनी फर्स्ट इंटर्नशिप करी थी एंड इट वॉज फ्रॉम दैट प्लेस कि मैं ये सारी चीजें वैम सर्वर्स, मैंने जैम सर्वर्स पे काम करा था, उसके बाद फायरबेस पे काम करा था। सो मेरा फर्स्ट ऐप उन्हीं के लिए था एंड इट वॉज ऑल अबाउट, एक ई कॉमर्स ऐप टाइप ही था। तो वो उस इंटर्नशिप से मैं ये चीज जान पाया था कि ऐप कैसे डेवलप हुआ, कैसे क्या हुआ। आफ्टर दैट उसके बाद आया कि मींस एक चांस आया मेरे पास कि इतनी जब नॉलेज आ गई है तो फिर मैं कैसे उसे यूज करूँ। सो गाइस, सेकंड उसका मैं यूज करना चाहता था कि मींस पीपल्स बेनिफिट में। तभी मैंने आद्यंत को बनाया। उसका मींस कंसेप्ट छोटा था बट स्टिल इट्स फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड ऐप इन द वर्ल्ड एंड प्ले स्टोर पर भी। सो यू कैन गो फाइंड मी, फाइंड आउट देयर, यू कैन सी द डिस्क्रिप्शन, यू विल फाइंड द लिंक देयर टू। सो गाइस, आफ्टर दैट कम्स द फ्रीलांसिंग एंड ऑल्सो कि मींस इंटर्नशिप ले तो कैसे लें। गाइस, फ्रीलांसिंग में मैं रिकमेंड नहीं करूंगा बिकॉज स्टार्टअप्स एक ऐसी चीज है, अगर आपको मींस आपके जो स्टार्टिंग के 2-3 साल होते हैं बैचलर्स के, उसमें आपके पास फ्री होता है कि आप कभी भी वो स्टार्टअप लॉन्च कर सकते हो। गाइस, अगर कोई स्टार्टअप लॉन्च करो ठीक है, एक स्टार्टअप है वो, अगर नहीं चला तो फिर आप उस ऐप को फ्रीलांस करके बेच भी सकते हो, थोड़ा सा मॉडिफाई कर दो। एक अगर आपने ई कॉमर्स ऐप बनाया है उसे मॉडिफाई कर करके आप बहुत सारी फ्रीलांसिंग कर सकते हो। बट अगर वही चीज आपके स्टार्टअप में चल गई तो आपको कितना रिकॉग्नाइज कराएगी। गाइस, भाविश अग्रवाल, द सीईओ एंड कोफाउंडर ऑफ द ओला कैब्स, वो उन्होंने अपना थर्ड ईयर प्रोजेक्ट के रूप में या फिर इसी के तरीके से प्रोजेक्ट एक बनाया था, एक ओला कैब्स के लिए ऐप। सो गाइस, वही चीज थी, वही एल्गोरिदम थी जो आज उन्हें इतनी मींस हजारों करोड़ों की कंपनी बना ले गई। सो गाइस, मेरा तो वैसे भी इंटरेस्ट लाइक एंड एंटरप्रेन्योरशिप में जाता है, सो दैट्स व्हाई आई केम ऑन टू द एंड्रॉइड डेवलपमेंट वर्ल्ड एंड करेंटली ऑल्सो आई एम डेवलपिंग माई स्टार्टअप। सो आई वुड रिकमेंड यू टू नॉट टू गो विद द फ्रीलांसिंग बट इंस्टेड गो ऑन विद द इंटर्नशिप्स एंड ऑल्सो जो भी आपके माइंड में आइडिया आता है उसे इंप्लीमेंट करने की कोशिश करो। ये मत सोचो कि वो नहीं बनेगा, इट्स लाइक एंड्रॉइड का वर्ल्ड है, इतना इतना वास्ट वर्ल्ड है। रीड द डॉक्यूमेंटेशन, कोई भी इतने सारे ब्लॉग्स हैं एंड्रॉइड डेव एंड ऑल, जस्ट उन पे जाओ, पढ़ो एंड्रॉइड के बारे में, यू विल गेट टू नो ऑल द थिंग्स। एंड गाइज, मैंने अगर करा है तो आप लोग भी कर सकते हैं, मेरे से ज्यादा फास्ट भी लोगों ने करा है। सो गाइज, डोंट थिंक कि एंड्रॉइड डेवलपमेंट बहुत हार्ड चीज है या फिर बहुत मींस रॉकेट साइंस है। Alright guys, अगर कोई भी आपके अदर डाउट्स होते हैं रिलेटेड टू द एंड्रॉइड डेवलपमेंट वर्ल्ड, वैसे तो मैंने सारा कुछ कवर करा है एट द बीटेक फर्स्ट ईयर लेवल। सो गाइज, अगर आपको कोई भी डाउट्स होते हैं अपार्ट फ्रॉम द एंड्रॉइड डेवलपमेंट और रिलेटेड टू द करियर, यू कैन टेक्स्ट मी डाउन, कमेंट इट डाउन, और यू कैन कॉन्टेक्ट मी थ्रू द प्रोफाइल लिंक्स गिवन ऑन द वीडियो और इन द डिस्क्रिप्शन। सो गाइज, कोई भी अगर एंड्रॉइड रिलेटेड मीन्स डाउट होता है, कोई भी आइडिया इंप्लीमेंटेशन डाउट होता है, यू कैन जस्ट कमेंट मी डाउन, आई वुड बी हैप्पी टू आंसर ऑल योर डाउट्स। थैंक यू सो मच। Thank you.